ये लड़की ऊपर रस्सी काटने में लगी थी, नीचे ये लड़का खड़ा था और जैसे ही ड्रम गिरने वाला था तभी वहाँ मौजूद सिक्योरिटी गार्ड ने उसे जोर से धक्का दे दिया। ये लड़का उस पर जोर से चिल्लाने लगता है, पागल हो गया है, मुझे धक्का क्यों दिया। ये उसे बताना चाह रहा था पर वो बोल नहीं सकता था। ये कहता है, तुम सारे गरीब एक जैसे ही होते हो, मेरे इतने महंगे कपड़े खराब कर दिए। तभी ये लड़की भी आ जाती है और कहती है, क्या हुआ बेबी, चिल्ला क्यों रहे हो, ये तुम्हारा ब्रीफ केस नीचे कैसे गिरा हुआ है। ये कहता है, इसने मुझे धक्का देकर गिरा दिया, दिमाग खराब कर दिया। सुबह से ये इसे बताने की कोशिश कर रहा था। तभी ये कहती है, तूने मेरे पति को धक्का कैसे मारा, रुक तुझे अभी यहाँ से धक्के मार के हवालात की हवा खिलवाती हूँ। और ये पुलिस को फोन कर देती है। ये कहता है, शायद ये कुछ कहना चाहता है। तभी ये कहती है, इसने तुम्हें धक्का दिया, तुम इसकी बात क्यों सुन रहे हो, इस नमक हराम को जेल ही भिजवाते हैं। भी वहाँ ये लड़का आकर जो कहता है, उसे देखने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और कमेंट में आई लव यू माँ जरूर लिखें। ये इसे इसकी पत्नी की हुई काली करतूत दिखाता है। इसका वीडियो इसने बना लिया था। ये कहती है, हाँ मैं तुम्हें मारना चाहती थी क्योंकि मैं किसी और से प्यार करती हूँ।